अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हम आपके लिए एक न्यू मॉडल जो है वो मुतारिफ़ कराने जा रहे हैं। ये L6H है, फिटर डॉपलर है। ये मैं आपको दिखाता चलूँ तो ये इस तरह का आपको इस शेप में मिलेगा और साथ में इसके जो है वो सेल दिखाता चलूँ आपको। मैं अभी ऑन करके चेक करवा मैं आपको दिखाता चलूँ। यहाँ से हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम जो है इसमें सेल डाल लेंगे। सेल डालने के बाद जो है हम इसको क्लोज़ कर देंगे और ये इसका पावर, और यहाँ से हम इसको ऑन कर लेंगे। अभी मैं आपको इसका जो है वो चेक करवाता चलो। इसको यूज़ करने के लिए आपने जो है वो इसकी यहाँ पे जेल लगा लेनी है। जेल लगाने के बाद आप इसको जो है वो यूज़ कर सकते हैं। आपने डायरेक्टली हार्ट पे रखना है। हाँ, ये आपको इस टाइम जो है वो हार्ट रेट जो है वो उसकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा होगा। ये आपका वॉल्यूम है, वॉल्यूम कम ज़्यादा भी आप कर सकते हैं इससे। ये बहुत ही रीज़नेबल प्राइस के अंदर हमारे पास अवेलेबल है। और इस तरह के मज़ीद इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट डिवाइस के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।